आपने सोचा कि हमारे फोन के कीबोर्ड सीधी की बजाय ऐसे वैसे सीधा उल्टा क्यों है? चलिए बताते हैं आखिर क्यों। देखो, जब क्रिस्टोफर लैथम सोल्स ने पहला टाइपर बनाया था तो सभी अक्षर सीधे ही लगे थे, यानी ए के बाद बी के बाद सी के बाद डी आता था। लेकिन 1868 में बने उस अल्फाबेट टाइपर में काफी कमियां थी, जिसकी वजह से वह कारगर सिद्ध नहीं हुआ। उसने जो टाइपर बनाया था उसमें बहुत बार अक्षर आपस में उलट जाते थे। अगर आपने कभी टाइपर इस्तेमाल किया है तो आप समझ सकते हैं कि ये दो अक्षर आपस में उलझ जाते थे। अल्फाबेटिकल होने से टाइपिंग में गलतियां भी ज्यादा होती थी और उस समय की कीबोर्ड में बैकस्पेस का भी बटन नहीं था। अल्फाबेटिक टाइपराइटर पर स्पीड भी काफी कम आती थी और गलतियां की संभावनाएं भी ज्यादा होती थी। 1873 में क्रिस्टोफर लैथम ने गलतियों से बचने और स्पीड को बढ़ाने के लिए सभी बटनों को व्यवस्थित किया। जैसे हम टाइपिंग में सबसे ज्यादा ई और आई का उपयोग करते हैं तो उसे कीबोर्ड की पहली लाइन में और हमारी तर्जनी उंगली पर रखा गया, यानी ई और आई हाथों के बीच की उंगली पर रखा गया। और इस तरह ज्यादा इस्तेमाल होने वाले शब्द को बीच में और कम इस्तेमाल होने वाले शब्दों को कोने में रखा गया।